ਕੌਮਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਕੌਮਾਂ ਖੈਣ ਦੇਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਨਾ ਉਲਝਣ ਕੌਮਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਕੌਮਾਂ ਖੈਣ ਬੰਦੇ ਜੇ ਸਿਆਰਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਹੱਦ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੇਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਨਾ ਉਲਝਣ ਕੌਮਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਕੌਮਾਂ ਖੈਣ ਬੰਦੇ ਜੇ ਸਿਆਰਿਆਂ ਵਾਂਗੂ अपनी अपनी हद विच रहन। एक और शेर जी कि कल जिस सिर दे बिन्नू उत्ते भांडे सन तीन चार, कल जिस सिर दे बिन्नू उत्ते भांडे सन तीन चार, अज वो सिर सहार नहीं सकता गिठ चुन्नी दा भार, अज वो सिर सहार नहीं सकता गिठ चुन्नी दा भार। पिंडां दे वस विच नहीं हुंदा रखना इन्हां जहरां नूं, पिंडां दे वस विच नहीं हुंदा रखना इन्हां जहरां नूं, चंगा ए पढ़ लिख के मुंडे तुर जांदे ने शहरां नूं। ते दो तीन शेर के पत्तन ते छड़ दित्ता ए पर छड़ पतवार नहीं सकिया, पतन ते छड़ दिता है पर छड़ पतवार नहीं सकिया, ऐसे जुर्मों रीज मुताबिक बेड़ी तार नहीं सकिया, ऐसे जुर्मों रीज मुताबिक बेड़ी तार नहीं सकिया। ते शहरां दे विच आके अज ओ बंदे चार रहा है, शहरां दे विच आके अज ओ बंदे चार रहा है, पिंडां दे विच रह के जेड़ा डंगर चार नहीं सकिया, शहरां दे विच आके अज ओ बंदे चार रहा है, पिंडां दे विच रह के जेड़ा डंगर चार नहीं सकिया। चंद शेर गजल दे कि खबर ते है पर चंगी कोई नहीं, डाकुआं विच मलंगी कोई नहीं, खबर ते है पर चंगी कोई नहीं, डाकुआं विच मलंगी कोई नहीं, ते जीवन ही बस रहा नहीं मुमकिन, जीवन ही बस रहा नहीं मुमकिन, होर ते सानू तंगी कोई नहीं, जीवन ही बस रहा नहीं मुमकिन, होर ते सानू तंगी कोई नहीं, ते हो गए हां मकरूज लखां दे, हो गए हां मकरूज लखां दे, शह पर किधरों मंगी कोई नहीं, हो गए हां मकरूज लखां दे, शह पर किधरों मंगी कोई नहीं, ते आहकर ए दुख दसीए किन्नू, आहकर ए दुख दसीए किन्नू, संग बड़े ने संगी कोई नहीं। शुक्रिया जनाब। अजीजा ने मन, शेर तो मैं आपको पंजाबी के ही सुनाऊंगा, सिर्फ एक बात आपसे कहनी है, वो भी तसीह करनी है कि आगाज़ कलाम में मेरे दोस्त ने ये कहा कि साहिवाल मंटगमरी से मैट्रिक करने के बाद मैं लाहौर आ गया, जिस वक्त जहाँ शेर व शायरी भी हो रही थी, और एक बात यह है कि वहाँ जहाँ सदर की कुर्सी आपने रखी हुई है, खुदा शाहिद है वहाँ लफ्ज़ पूरे नहीं समातों से टकराए, तो आपके हंसी मजाक से मैं समझा कि शेर अच्छा है, तो मैं भी हंस देता था, वरना मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ा था। जो बात कहनी चाहता हूँ वो ये है कि शायद अक्सर सदर इसीलिए खाली दिमाग होते हैं और उनको परे कुर्सी दे दी जाती कि बैठा रहे तेरा क्या है। मेरे दोस्त ने कहा कि मैट्रिक करने के बाद हुआ ये, जब यहां आप अक्सर अशार पर दाद दे रहे थे, मुझे कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आयत का तर्जमा हॉन्ट कर रहा था उस वक्त कि देखो हम तुम्हारे दरमियान दिनों को किस तरह फेर देते हैं।
सूरत ये थी कि मैं एफए के बाद मंटगमरी में प्रिंसिपल से मेरा झगड़ा हो गया, सुलह इस पर हुई कि मैं तुझे कॉलेज से निकालता नहीं लेकिन तू खुद छोड़ जा। मैंने कहा जी कि ठीक है, क्योंकि अगर वो कलम फेर देते तो शायद 3 साल तक मुझे कोई इदारा कबूल ना करता। मैं वहां से आ गया और मैं इस कॉलेज में आया। इस कॉलेज ने उस वक्त मंटगमरी के एक सीधे सादे देहाती माहौल में पले हुए शख्स को, जिसके पास न ढंग के कपड़े थे, न ढंग की उसकी शक्ल थी, न कोई कार से वो उतरा था, इस इमारत ने उस शख्स को कबूल करने से इनकार कर दिया। फिर मैं एमओ कॉलेज चला गया। एमओ कॉलेज चला गया, वहां डॉक्टर दिलावर हुसैन, उन दिनों डॉक्टर डी हुसैन हम उन्हें कहते थे, वो प्रिंसिपल थे। उन्होंने मेरी सारे कागजात देखे। गवर्नमेंट कॉलेज मंटगमरी की पहली ऑल पाकिस्तान ट्रॉफी मैं फर्स्ट ईयर में था तो मैं जीत के लाया था। मैं सेकंड ईयर में पहुंचा तो डॉक्टर साहब बैठे हैं, निशानी अपनी जरूर यहां छोड़ी। एडी नसीम प्रोफेसर थे उर्दू के, उन्होंने मुझे अपने साहिवाल का एडिटर बना दिया। ये उनके बेटे आपके कॉलेज में पढ़ाते हैं अभी, सादत सईद साहब, ये मेरे प्रोफेसर के बेटे हैं। तो चलो वो वहां नहीं तो वहां के निकाले हुए तो हैं। डॉक्टर दिलावर हुसैन ने मेरे कागजात देखे और मेरी असनाद देखी, कहने लगे कि बेटा यह गल्लां ते दस दियां ने कि इन्हां कागजात नूं रखण वाला बड़ा काबिल आदमी है। मेरे दिल को कुछ हौसला हुआ कि शायद, लेकिन तू मैनूं इह कायल कर कि जे एडा तू काबिल सी तेनू कालजों क्यों कढ़िया गया। बहरहाल जिंदगी है, इसका हुस्न यही है कि नशेब और फराज ना आए तो वो जिंदगी जिंदगी नहीं होती। अब आता हूं अपनी बात की तरफ। एक मतलब मेरी एक गुजारिश है कि मेरी छोटी छोटी चीजें हैं जिंदगी के, छोटे छोटे ग्लिम्पसेस जो होते हैं, तो खामोशी से सुनेंगे तो आपको लुत्फ आएगा। तालियों वाले शेर मेरे पास नहीं है। एक मतला है उम्र दा हुन जवाल वेला, है उम्र दा हुन जवाल वेला, सच पुछो ते है कमाल वेला, है उम्र दा हुन जवाल वेला, सच पुछो तो है कमाल वेला। और शेर पंजाबी दे कुछ नमें कुछ पुराने। मिसर आख्या के तेनू आउंदे बड़े हिजाब कुड़े, तेनू आउंदे बड़े हिजाब कुड़े, तेरे महकण सदा गुलाब कुड़े, तेनू आउंदे बड़े हिजाब कुड़े, तेरे महकण सदा गुलाब कुड़े, तू सोमे सेज बहारां दी, तू सौमे सेज बहारां दी, तू वेखे तैयब खाब कुड़े, तू वेखे तू सौमे सेज बहारां दी, तू वेखे तैयब खाब कुड़े। तू इश्क दा ऐन भी भुल गई है, तू इश्क दा ऐन भी भुल गई है, मैं कीती हिफज किताब कुड़े, तू इश्क दा ऐन भी भुल गई है, मैं कीती हिफज किताब कुड़े, मैं कीती हिफज किताब कुड़े, इत्थे लूले कबड्डियां खेड़ दे,
इत्थे लूले कबड्डियां खेडदे, इत्थे गूंगे करण खिताब कुड़े, इत्थे लूले कबड्डियां खेडदे, इत्थे गूंगे करण खिताब कुड़े। तू इश्क दा ऐन भी भुल गई है, मैं कीती हिफ्ज किताब कुड़े।